अभी आप जंगल में पैदल हो और आपके सामने जो है टाइगर आ जाए तो आप क्या करेंगे? चुपचाप खड़े रहना शायद। देखो 50% तो कंफर्म है अपन मरेंगे। हाँ 50% हम बच सकते हैं, जो आपने बोला उसकी तरफ खड़े रहने का है। हाँ पीठ नहीं दिखानी है, हाँ। अपने को ज्यादा हिम्मत वाला उसे दिखाना है। हाँ। हो सकता है अपने हाथों को भी ऊपर खड़े कर लें। हाँ। टाइगर आदमी की पूरी बॉडी में क्या देख के डरता है पता? क्या? आदमी का फेस। अच्छा। इसका मैं आपको प्रूफ दे देता हूँ। इंडिया का जो सबसे घना जंगल है वो कहाँ पे है? बंगाल का सुंदरवन। अच्छा सुंदरवन में जो टाइगर है ना, वो सारे नरभक्षी हैं। अच्छा।